आज हम करेंगे पोइम स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो बाय जॉन डन। तो इसका स्टैंजा नंबर फर्स्ट है, स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो फॉर वियरनेस ऑफ दी, nor in hope the world can show a fitter love for me. But since that I must die at last, 'tis best to use myself in jest. Thus why fission that to die. तो in this first stanza poet कह रहा है, the poet tells his beloved, पोइट अपनी beloved को कह रहा है that he is not leaving her, वो उसको छोड़ नहीं रहा, because he is tired of her, वो इसको इसलिए नहीं छोड़, वो इसको तुमको छोड़ नहीं रहा कि वो तुमसे टायर्ड हो गया है, और बिकॉज ही होप्स टू फाइंड समवन, और वो इसलिए भी तुझे नहीं छोड़ा कि वो किसी तुझसे कोई बेटर मिल गई है, बिकॉज ही होप्स टू फाइंड समवन बेटर. ही सेज ही मस्ट वन डे डाई, and since separation is like a small death, he is practicing that feeling by going away for a while. तो उसका beloved थोड़े टाइम के लिए उससे दूर जा रहा है, तो इसलिए वो अपने beloved को इस तरह की बातें कर रहा है. तो इन शॉर्ट वो कह रहा है, आई एम नॉट लीविंग यू बिकॉज आई वॉन्ट टू, आई एम जस्ट प्रिपेयरिंग माई सेल्फ फॉर लाइफ्स रियलिटी ऑफ सेपरेशन. ठीक है, पहले एक स्टैंजा से आपको पता लग गया है कि पोइम अपनी बिलवेड से बातचीत कर रहा है. दैट्स अ सेपरेशन बेस्ड कि वो कहीं जा रहा है बट उसको अपनी बिलवेड को समझा भी रहा है. सेकंड स्टैंजा, जस्ट नाइट द सन वेंट हेंस एंड जैट इज हियर टूडे, ही हैथ नो डिजायर नोर सेंस, nor half so short a way, then fear not me, but believe that I shall make speeder journey since I take more wings and spurs than he. तो सेकेंड स्टैंजा में जॉन डन की ये पोइम है. ही कंपेयर्स हिमसेल्फ टू द सन, वो अपने आप को किससे कंपेयर कर रहा है? सन से कंपेयर कर रहा है. द सन सेट्स एवरी इवनिंग, हमें पता है मॉर्निंग को सन आता है, इवनिंग को सन जो है चला जाता है, फिर मून आ जाता है. द सन सेट्स एवरी मॉर्निंग बट रिटर्न्स द नेक्स्ट मॉर्निंग. द सन डज नॉट इवन हैव फीलिंग्स और लव, येट इट ऑलवेज कम्स बैक. He says his love is stronger, so he will return faster than the sun. कि उसका लव इतना स्ट्रॉन्ग है कि वो सन से भी फास्ट रिटर्न वापस आएगा. मीनिंग, जस्ट एज द सन ऑलवेज कम्स बैक, आई टू विल कम बैक टू यू इवन सूनर. वेरी इजी लैंग्वेज है, कुछ भी डिफ़िकल्ट वर्ड नहीं है कि कोई आपको समझना आए. देन है नेक्स्ट स्टैंजा 3, let not the divining heart forethink me and ill, me any ill, destiny may take their part, and may their fears fulfill, but think that we are but turned aside to sleep, they who one another keep alive never parted be. He asked her not to worry, वो अपनी beloved को कह रहा है कि वरी मत करो और इमेजिन मत करो बैड थिंग्स, और इमेजिन बैड थिंग्स अबाउट हिज जर्नी, नेवर इमेजिन बैड थिंग्स अबाउट हिज जर्नी. He says that if she keeps fearing something bad, destiny might make it true. अगर तुम बैड सोची जाओगी कि बैड ही अपने माइंड में इमेजिन करी जाओगी, तो मे भी हो सकता है कि बैड हो जाए, कि वो सच हो जाए, तो इसलिए उसको मत सोचो, बैड थिंग्स को इमेजिन मत करो. इंस्टेंट शी शुड थिंक ऑफ दैम पार्टिंग एज जस्ट अ शॉर्ट स्लीप, वो ऐसा समझे कि जब हम एक दूसरे से अलग हो रहे हैं थोड़े टाइम के लिए, वो कहीं जा रहा होगा, तो तुम ऐसा समझो कि इट्स जस्ट अ शॉर्ट स्लीप. दैम लव कीप्स दैम स्पिरिचुअली अलाइव, सो दे आर नेवर ट्रूली अपार्ट. वो कह रहा है कि हमारा जो लव है हमें स्पिरिचुअली अलाइव रख रहा है, तो हम ट्रूली तो हम एक दूसरे से सेपरेट नहीं हो रहे. मीनिंग, डोंट फियर एनीथिंग बैड और लव, और our love keeps us connected even when we are not together. Don't fear anything bad, our love keeps us connected even when we are not together. Stanza 4, but believe that I shall make speeder journey since I take more wings and spurs than he. Again वो line repeated हुई है. This is a part of the earlier stanza but often repeated for emphasis. He means he will return quickly with love as his wings and motivation.
Stanza number 5. When those sights not wind, but sighs my soul away. When thou beest unkindly kind, my life's blood doth decay. It cannot be that thou lovest me, thou sayest, if in thine my life thou waste, that art the best of me. He tells her that when she sighs or cries, वो अपने beloved को कहता है कि जब तुम क्राई करती हो, इट फील्स लाइक शी इज़ टेकिंग अवे हिज सोल एंड लाइफ. हर सैडनेस, उसकी सैडनेस हर्ट करती है उसको डीपली, पोइट को और उसके बिलवड को, उसके हस्बैंड को, जब वाइफ को, भी जो भी हो, वो दोनों का रिलेशन, हस्बैंड वाइफ, GF BF. Her sadness hurts him deeply. He lovingly teaches her that if she truly loved him, she would not make him suffer by crying. Meaning, please don't cry. Your tears hurt me more than distance ever could. कि वो कह रहा है कि मुझे तुम्हारे टीयर्स ज़्यादा जो है हर्ट कर रहे हैं, मोर देन डिस्टेंस, जो हमारा सेपरेंस हो रहा है उससे भी ज़्यादा मुझे तुम्हारे टीयर्स हर्ट कर रही है. ओवरऑल मीनिंग है इस पोइम का, जॉन डन्स पोइम इज फुल ऑफ लव, फेथ एंड कंफर्ट. ही एश्योर्स हिज बिलवड, अपनी बिलवड को एश्योर्स कर रहा है दैट ही इज़ लिविंग फॉर अ शॉर्ट टाइम पीरियड. दैम लव विल स्टे स्ट्रॉन्ग. क्राइंग और फेयरिंग विल ओनली कॉज पेन. ट्रू लव नेवर ट्रूली सेपरेट्स. ह्यूमन्स मेन one, hearts remain one. True love never truly separates. Hearts remains one. तो ये थी शॉर्टेस्ट पोइम है, इजी पोइम है, कुछ भी डिफ़िकल्ट नहीं है, वेरी इजी पोइम है. तो ये है जॉन डन की पोइम. सो नेक्स्ट वीडियो में हम और भी जॉन डन की पोइम जो है डिस्कस करेंगे.